एक्सरसाइज हम पहले करते थे, जिम में जाते थे, हल्का फुल्का, बहुत सारा छोड़ दिया। उसी का खामियाजा तुम्हें भुगतना पड़ रहा है, ठीक है ना जी। इससे पहले कोई ब्लड की जांच कराया था आपने? हाँ, हुआ था। कोई जांच? गहरी सांस लो, गला छोड़ो, ठीक है ठीक है। कमर के इस वाले हिस्से में कभी दर्द आता है क्या? यहाँ पे छू रहा है, यहाँ पे, जी जी, यहाँ पे आता है, दर्द ही प्रॉपर आता है यहाँ से। ठीक है। भाई बेटा ये हैमस्ट्रिंग टाइट है, ये मसल्स जो है पीछे की ये टाइट है, इसकी वजह से दिक्कत है, ठीक है ना जी। इसकी वजह से दिक्कत है, बोलने ठीक है। गर्दन में भी अकड़न होती है ना जी। ठीक है, गहरी सांस लेंगे, गला छोड़ी, गहरी सांस, गला छोड़ो, छोड़ो, गहरी सांस, गला छोड़ो, हाँ फिर से गला छोड़े, ठीक है, रिलैक्स रखेंगे, हाँ थोड़ा गला छोड़ी, छोड़ो, ठीक है। देखो ये मसल्स भी आपकी टाइट है, जो क्वाड्रिसेप्स और हिप फ्लेक्सस मतलब जो पैरों को चलाती है ना, आगे की सारी मसल्स आपकी टाइट है, इसकी वजह से आपको दिक्कत हो रही है। तो आप जो स्पोर्ट पर्सन हो, फिजिकल एक्टिविटी कुछ करते रहते हो, एक्सरसाइज, तो स्ट्रेचिंग नहीं करोगे तो शरीर ऐसे टाइट होता चला जाएगा और हर जगह शरीर में आपको दर्द होगा। ये देख रहे हैं, खिंचाव आ रहा है ना जी, आ रहा है जी। ठीक है, मैं तब करवट ले लो जरा। बिहार में कहाँ से? बेतिया। पैर सीधा, ढीला छोड़ दें, गहरी सांस लें, ढीला छोड़ें, ढीला, ठीक हो जाओगे, कुछ है नहीं तुमको, ठीक है। ढीला छोड़ो शरीर को, ऑलरेडी रिलैक्स, ढीला छोड़ो, थोड़े ढीला, प्लेट छोड़ो, सही ढीला छोड़ो, पैर छोड़ ढीला, हाँ ठीक है, ढीला छोड़ो, हाँ और ऊपर जाए, पैर सीधा रखो, बाहर से बोला, ढीला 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 ढीला, छोड़ देंगे ढीला, ठीक है। एक घुटना, हाँ ठीक, देख रहे हो पूरे शरीर। एक्सरसाइज कब से करना बंद कर दिया है? बहुत दिन से। कितने दिन से? एक्सरसाइज हम पहले करते थे, जिम में जाते थे, हल्का फुल्का, बहुत सारा छोड़ दिया। उसी का खामियाजा तुम्हें भुगतना पड़ रहा है, ठीक है ना जी। हाँ उसी की वजह से तुमको दिक्कत हो रही है। अभी एक्सरसाइज जो बता रहे हैं वो नियमित कम से कम 3 महीने तक लगातार कर रहा है, छोड़ना नहीं बीच में, ठीक है जी। हाँ, और जिम वाली नहीं, जिम जाना ही नहीं है। चलो जब खड़े होकर चल के देखो, लक्स है, ठीक लग रहा है पहले से? और चलो इधर, ठीक है। Book your appointment now. Call +91 70,000 and 74 69,442.